हमारी वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम सूखी खांसी दूर करने के घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे। खांसना एक इरिटेटिंग और बड़ी ही दर्दनाक बीमारी है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को भी हो सकती है। जब भी मौसम में जरा सा भी बदलाव होता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर होता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ ही लेती है। सर्दी होने से हमारा नाक, गला सभी बंद हो जाता है और हमें सांस लेने तक में भी कठिनाइयां होने लगती हैं। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी लंबे समय तक हमें तंग करती ही रहती है और ये खांसी बिना कफ के सूखी होती है। सूखी खांसी क्या है? खांसी दो प्रकार की हो सकती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी से किसी तरह का थूक या बलगम नहीं निकलता। इस प्रकार की खांसी नाक या गले के विषाणु जनित संक्रमण के दौरान होती है। सूखी खांसी से यह एहसास होता है कि जैसे हमारे गले में कुछ अटक ही गया हो और खांसने के बावजूद भी निकल ना रहा हो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसी दर्दनाक सूखी खांसी के बारे में और साथ ही जानेंगे घरेलू उपचारों से कैसे निजात पाएंगे। इन घरेलू नुस्खों को आजमाने से न सिर्फ आप अपनी सूखी खांसी से राहत पा सकते हैं, बल्कि किसी भी प्रकार के केमिकल युक्त दवाइयां लेने से बच सकते हैं। इन नुस्खों को जरूर आजमाइए। सूखी खांसी के कारण। सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है। सही कारण को पहचानने से सही इलाज करना आसान हो जाता है। इसलिए सूखी खांसी खत्म करने के उपाय जानने से पहले आइए जान लेते हैं सूखी खांसी होने की वजह। नाक और गले की एलर्जी खांसी होने के कारण आपको सूखी खांसी हो सकती है। आपको अगर अस्थमा या टीबी जैसे सांस की बीमारियां हैं तो यह भी एक वजह बन सकती है आपकी सूखी खांसी का। अगर आपको सर्दी, फ्लू या किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो यह एक बड़ा कारण बन सकता है आपकी सूखी खांसी का। यदि किसी व्यक्ति को फेफड़ों का कैंसर है तो उसे सूखी खांसी होती रहती है। हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए खाई गई दवाएं खाने से भी आपको सूखी खांसी की शिकायत हो सकती है। नाक जब तक बलगम बनाती है तो वो बलगम गले में चला जाता है, जो सूखी खांसी की वजह बन जाता है। सूखी खांसी को दूर करने के कुछ आसान घरेलू उपाय। नंबर 1, सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लें तो आपको राहत मिलेगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। नंबर 2, गर्म पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। नंबर 3, काली मिर्च। काली मिर्च अपने औषधि गुणों के लिए जाना जाता है। इसका गुण खांसी पर भी लगाया जाता है। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से गले को आराम मिलता है और सूखी खांसी से राहत मिलती है। नंबर 4, मसाला चाय। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय सूखी खांसी को दूर करने में सबसे अच्छी मानी जाती है। तो बनाइए बढ़िया मसाला चाय और पाएं खांसी से छुटकारा। नंबर 5, तुलसी का काढ़ा। तुलसी के पत्तों को पीसकर रस निकाल लें, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर मिलाएं। इससे सूखी खांसी दूर हो जाती है। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब